दोस्तों, ये दोनों चोर आके पेट्रोल पंप की मोटर को खोल के भाग जाते हैं। तभी वहां एक लड़का पेट्रोल डलवाने आता है। आदमी जब जब पेट्रोल डालता तो पेट्रोल नहीं आता। आदमी पंप को खोल के देखता तो उसमें मोटर नहीं होता। आदमी भाग के जाके मैनेजर को सारी बात बताता। मैनेजर जब पंप देखता तो सच में मोटर गायब थी। आदमी बोला, चला सीसीटीवी चेक करते हैं। सीसीटीवी में चोर दिखाई दे जाते हैं। आदमी बोला, तुम जल्दी आगे वाले चौराहे पर चला, चोर वहीं से गुजरेंगे। आदमी चौराहे पर खड़ा था। चोर गुजरते हैं। आदमी मालिक को फोन कर देता। मालिक आगे जाके चोरों को पकड़ लेते हैं। फिर चोरों के साथ बहुत गलत हुआ। उसे देखने से पहले राम का नाम लेके चैनल को सब्सक्राइब कर ले। फिर चोर उल्टा इन्हीं के बाइक पैसे लेके भाग जाते हैं।